अगर मैं सफेद बाघ की बात करूं तो आप में से कुछ ही हो जो सफेद बाघ को देखे होंगे, क्योंकि वो बेहद ही रेयर किस्म की होते हैं जो कि सुंदरबन के घने जंगल में पाए जाते हैं। ऊंट एक ऐसा जानवर है जो कि 10 मिनट में 135 लीटर पानी गटक जाता है और हाथी अपने सूंड से एक बार में 5 लीटर पानी रख सकता है। गधा नाम सुनते ही आपके मन में आता है कि वो बस सामान उठाने का काम में आता है, लेकिन उसका दूध से दुनिया का सबसे कीमती पनीर बनता है। चौंकाने वाली बात यह है कि मगरमच्छ लोहे का कील को भी हजम कर सकता है। चिल्ले देश का मुर्गी नीले रंग का अंडा देता है। ऐसे ही मजेदार और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर मैं सफेद बाघ की बात करूं तो आप में से कुछ ही हो जो सफेद बाघ को देखे होंगे, क्योंकि वो बेहद ही रेयर किस्म की होते हैं जो कि सुंदरबन के घने जंगल में पाए जाते हैं। ऊंट एक ऐसा जानवर है जो कि 10 मिनट में 135 लीटर पानी गटक जाता है और हाथी अपने